पाकिस्तान क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर खुशदिल शाह ने कहा है कि मुझे खुद भी पता नहीं था कि मैं टीम में कैसे सिलेक्ट हुआ हूं नेशनल स्टेडियम कराची के मिस्किट जोन में न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच के बाद मीडिया से गुफ्तगु करते हुए खुशदिल शाह का कहना था कि मैंने कभी भी अपने लिए क्रिकेट नहीं खेली अगर मैं अपने स्कोर के लिए खेल रहा होता तो आज पर्ची पर्ची की आवाज ना लगती इनका कहना था कि लोग तो मुझ पर दो साल से आवाज़ें लगाते अब तो आदत हो गई अब तो कहता हूं कि और आवाज़ लगाओ प्लेयर के लिए गलत नारे लगे तो बुरा लगता है लेकिन मैं इंजॉय कर रहा हूं मैं इसको हैंडल कर सकता हूं कौमी टीम के नायब कप्तान का कहना था कि हमें अपने 30-40 रन्स को बड़े स्कोर में तब्दील करना होगा अलराउंडर कौमी टीम उन्होंने कहा कि चाहे जो भी दरकार रन रेट हो मैं विकेट की पुर्वा किए बगैर कोशिश करता हूं आज भी मेरी यही कोशिश थी कि टीम के लिए बेहतर से बेहतर करूं नसीम शाह से यही बात हो रही थी कि अगर आखिरी ओवर तक गए तो मैच हाथ में होगा बाई हाथ के बल्लेबाज़ का कहना था कि शुरू में फ़खर के ना होने की वजह से हमारा अग़ अच्छा ना हो सका चालीस फीसद गेम में वापस आ गए थे मगर बाद में विकेट नहीं थी तो मुश्किल हुई उन्होंने कहा कि होम ग्राउंड पर प्लेयर इन्जॉय करना चाहता है इस तरह नहीं होना चाहे हमारा फोकस होता है कि हम मैच कैसे जीतें काफी सारी चीज़ों को अगले अहम मैच से कबल ठीक करना होगा अपनी गलतियों को दुरुस्त करके अगले मैच पर फोकस करना होगा नसीम शाह खुशदिल शाह का कहना था कि आज मैच हमारे हाथ से निकल गया लेकिन आगे कोशिश होगी कि मैच अच्छे अंदाज में फ़िनिश करें हमारे मुख में चैंपियंस ट्रॉफी हो रही तो लोगों को चाहिए कि टीम और प्लेयर्स को बैक करें उन्होंने ये भी कहा कि डोमेस्टिक में जो छठे सातवें नंबर पर मेरी परफॉर्मेंस है वो सबके सामने है जब टीम से ड्राप हुआ था तो यही सोचा था कि ऐसा कम बैक करूँ कि किसी को शक ना हो खुशदिल शाह का कहना था कि लोगों को ये नहीं पता होता कि एक प्लेयर कितनी मेहनत करता है चार पांच प्लेयर्स हैं जो इस बैटिंग पोजीशन पर आते जाते रहते हैं छह सात नंबर प्लेयर के लिए खिलाड़ी को काफी सख्त चैलेंज का सामना करना पड़ता है उन्होंने अपनी बैटिंग पोजीशन के बारे में कहा कि मैं कभी ऐसी सूरतहाल में नहीं आया जब टीम मुश्किल में ना हो